अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, मैं हूं आपका दोस्त, आपका होस्ट जवाद। दोस्तों, आज शालामार बाग के साथ मंडी लगती है जानवरों की, परिंदों की, इतवार बाज़ार इसे कहते हैं। तो यहाँ आए आप दोस्तों को शौक़ करवाएंगे अच्छे परिंदों का। यहाँ चिड़ियाँ, तोते, मुर्गियाँ, कबूतर, सब हर चीज़ अवेलेबल होती है। और ये देख सकते हैं मार्केट में थोड़ी गहमा गहमी भी है। ये भाई बेटा, ये कितने का जोड़ा है? 5,000 का। वहाँ की कौन से हैं? ये ब्लू है। प्लेटिनो है। दोस्तों, ये पैरेट का एक पेयर है। ਤੁਹਾਡੇ ਮੂੰਹ ਨਿਕਲ ਕੇ ਹੋਰ ਵੀ ਕਾਫੀ ਨਿਕਲ ਗਈ। मेरे मुंह में ज्यादा होते हैं। सर, कितने का पेयर है ये जोड़ा? 50,000 का जोड़ा। ये सिंगल पीस है। ये 24,000 रुपये की मादी है, बातें करती है। दोस्तों, ये 50,000 रुपये का जोड़ा है। ये ब्रीडर है? ब्रीडर दूसरी ब्रीड चलेगा, पहली ब्रीड इसने कर ली है। और वो एक मादी है। ये बातें करती है सारी। ये 24,000 की फाइनल दे। 24,000 का फाइनल इसका। भाई जान, आपका नंबर क्या है? 0322 450 2579। आपका नाम? आसफ, कैंची अमर सद्दू, लोकेशन। आपके रेफरेंस से तो आया था, तो 1,000 रुपये का डिस्काउंट दे दिया जाए। भाई तो चाहिए हो तो ब्रीडर पेयर है ये देखें आप माशाल्लाह। आपके रेफरेंस से कोई आएगा तो 1,000 रुपये डिस्काउंट दे दिया जाएगा। क्योंकि क्या इस चैनल के रेफरेंस से जो भी आएगा इसे सारे मज़ीद डिस्काउंट देंगे और कार को भी करवा देंगे अगर किसी भाई को चाहिए। थोड़ी बढ़ गई है कल परसों तो वैसे काफ़ी नाम भाई आंदा तो ये आपको 300 रुपये का पर पीस। कितने हैं ये हैं 18 पीस। 18 पीस कितना? 300 रुपया पर बताया जी। दोस्तों, ये भाई के पास भी कुछ अच्छे बच जाए, उनमें से एक दो का शौक भी करते हैं। 300 रुपये पर दे रहे हैं जी। ये देखिए, ये जोड़ा ही है कि? ये जोड़ा ही है शार्क का। ये शार्क का जोड़ा है जी। ये देखें, ये आप इसकी आई। ये देखिए जी, ये शार्क का जोड़ा है दोस्तों, और ये सिर्फ 600 रुपये इसका मांग रहे हैं। अरे कितने ले रही है? 200 रुपये का। ठीक है, 80 भी डालेंगे।
भाई का नंबर भी आपको ले देते नहीं फर्क दे नहीं आ रहे नंबर अपना बोलो 0394 है सादा तो नंबर आपके पास आ गया भाई कह रहे हैं कार को करवा दूंगा ये सब 300 रुपये पर दे रहे हैं फर्क ਦਾ ਮਾਰ ਰਿਹਾ ਕਿ और का माल 250 रुपए कोई जोड़ा भी तो चलाओ ਜੋੜੀ 1000 ਰੁਪਏ ਦੀ 300 ਰੁਪਏ ਬਣ ਜਾਏ जाओ ਵੇਲੋ ਕੱਢ ਕੇ ਜਿਹੜਾ ਪੁੱਛਦੇ ਕਹਿੰਦੇ ਜਿਹੜੇ ਕਿਥੋਂ ਲਿਆ ਕੇ ਦੇ ਲਾਓ 250 ਉਹ ਜੋੜਾ निकला 300 रुपये 12 को ये देखें तो उसे कबूतर का शौक करें ये उसकी आई देखें बार अब ਉਹਦਾ ਬਿਮਾਰ ਹੈ ये देखें दोस्तों ये राशन तो मैं 17-18 दस वे हूँ चेक कर पहले नहीं हूँ चेक कर 300 रुपये 12 ऐड लगा ये देखें जी दोस्तों ये एक चपड़ा कबूतर है आपको इसकी आँख में शो कराते हैं डबल रंग है इधर से ब्लू है इधर से जैलदार है ये देखें जी दोस्तों दो रंगों में ये कबूतर है एक तरफ से जैलदार है एक तरफ से नीला है इसको सेंटर में से दिखाओ जरा एक आंख और है और एक आँख और है और एक आँख जो है वो और है लुहाना लेना ये देखें दोस्तों ये कुछ फैंसी है आज उधर देखते हैं अगर आप दुकान वाले चेक करें लगे बहुत ही खूबसूरत है ये उड़ने वाले परिंदे भी हैं खास जो भी रश तो काफ़ी है लेकिन खरीदारी में जो दिलचस्पी है ना लोगों की वो नहीं है। हाँ साल साल ये दोस्तों इनमें भी कुछ अच्छे बर्ड है।
पे आए हुए हैं। ऊपर तो खास नहीं ऐसी बस दगड़ दम बिल्कुल खंजर इसका जोड़ा नहीं हमें नजर आया। ये चले हैं कि मेरे चाचा वाले लाल ये बारी यार आज दोस्तों यहाँ तो सस्ता सस्ता माल है पकड़ दकड़ वाला सारा। कितने करके आज कोई अच्छा जोड़ा नज़र नहीं आया। तो दोस्तों को दिखाएंगे कुछ मुर्गियाँ शुर्गियाँ। ठीक हो गया ठीक है मार्केट आया हूँ संडे मार्केट आया हूँ आज हमारा मार्केट का दिन है ना। ये देखें कि दोस्तों यहाँ कुछ बकरियाँ बकरे भी लोग लेके आए हुए हैं बेचने के लिए। ਵੇਖ ਨਹੀਂ ਅੱਗੇ ਜਾ ਕੇ ਕਿੱਧਰੋਂ ਆ